أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاة ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. حضرات جیسے کہ آپ واقف ہیں آج ہم اعلامیہ نمبر 423 کے دوسرے آئٹم کے لیے یہاں جمع ہیں جامع مسجد عالیہ کانفرنس ہال میں. آج بتاریخ 16 ربیع الآخر 10 مارچ 2012. اور ابھی آپ نے قاری محمد مرتضیٰ صاحب کے خوش فلحان خراس سنی, سماعت فرمائی, اور خادم محفل غلام یزدانی آپ سے مخاطب ہے. آج کا ایک بہت ہی اہم عنوان قادیانیت. اس عنوان سے ہمیں اسلامک اسٹڈیز کے جانے پہچانے اسکالر ڈاکٹر سید اسلام الدین مجاہد مخاطب کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ہمارے طریقے کے مطابق, رواج کے مطابق, ہم مقرر کے اوپر ہی چھوڑ دیتے ہیں عنوان, اور ان کے انتخاب سے وہ عنوان طے پاتا ہے. ڈاکٹر صاحب جو کہ حالات حاضرہ پہ نظر رکھے ہوئے رہتے ہیں, انہوں نے ہی یہ عنوان تجویز کیا ہے. ظاہر ہے کہ آپ سب روزانہ اخبارات سے روشناس ہوتے رہتے ہیں, آپ کو خود پتہ ہے کہ یہ عنوان اس وقت کس قدر اہمیت کا حامل ہو گیا ہے. تفصیلات میں میرے جانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ڈاکٹر صاحب خود مختلف پلیٹ فارمز سے مختلف عنوانات سے مخاطب کرتے ہیں, اور ہمیں بھی اپنی پوری صلاحیتوں سے استفادے کا موقع دیتے ہیں. مجھے یقین ہے کہ عنوان کے ساتھ بہت ہی انصاف سے کام لیں گے. اور پھر آج کا جو بلٹن ہے, اگر آپ کو نہیں ملا ہے تو لے لیں. اس کے دوسرے آئٹمس کا بھی ذکر کر دیتا ہوں میں. 12 مارچ کو یعنی کل ہی پرسوں پیر کے دن, یہ بھی بہت اہم عنوان ہے, اور آپ کے جانے پہچانے مقرر جناب حامد محمد خان صاحب ہمیں مخاطب کر رہے ہیں حب رسول کے تقاضے. آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ خود عنوان کس قدر اہمیت کا حامل ہے. اور پھر آپ کی توجہ 14 مارچ کے پروگرام چہارشنبے کے دن کی جانب بھی میں مبذول کروانا چاہوں گا, اور وہ عنوان ہے قرآن کی تفہیم کلام اقبال کی روشنی میں. یہ ڈاکٹر یوسف اعظمی, یہ اقبالیات کے ماہر ہیں اور بین الاقوامی شہرت رکھتے ہیں. شاید ہی کوئی بر اعظم چھوٹا ہے جس میں کہ وہ مخاطب نہیں کیے ہوں, تو مجھے یقین ہے کہ آپ ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ اور آپ کے ساتھی یہاں ضرور تشریف لائیں گے. اور وہ ہے محفل اقبال شناسی کی 625 نشست. اور یہ حب رسول کے تقاضے کے بارے میں میں نے کہنا سکا شریعت انفارمیشن سروس کی 436 نشست ہے. تو مجھے قوی توقع ہے کہ ان محافل سے آپ استفادہ کریں گے,
और मैंने बारह कहा है, उसकी तरफ भी आप फिर एक तरफ मुतवज्जे करता हूँ कि रोज़ाना अखबारात में जो जराइम का जिक्र आता है उसमें अक्सर मुस्लिम नौजवान का जिक्र होता है कि वह जराइम में मुलविस होते हैं। अब वो जराइम क्या हैं वो बताने की ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन ऐसा होने की वजह क्या है, जबकि आपके दीनी मदरसे भी काम कर रहे हैं और आपकी निगरानी भी है और अच्छी सोबतें भी हैं, तो ये ज़ाहिर है कहीं ना कहीं इससे खामी है और उस खामी की वजह से ऐसे महाफिल की अहमियत बढ़ जाती है। इन महाफिल में अगर आप उनको लाएं तो ज़ाहिर है कि कुछ ना कुछ उनको अपनी तारीख और अपने मज़हब, अपने फ़लसफे, ये तमाम चीज़ों से लगाव होगा। दीन की बातों के साथ साथ वतन की मोहब्बत भी उभर के आएगी उनमें। तो ये बातों के लिहाज से मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप ज़रूर तवज्जो फरमाएं, और जहाँ इसके बारे में आप तवज्जो ना कर सकें या लड़के आपसे या आपके औलाद मुतालिकीन अगर इससे ताउन ना करते हों तो आप ये कर सकते हैं कि उनकी कदर कीजिए जिन हजरात ने इन महाफिल की कदर करके कसीर सरफे से वेबसाइट का इंतजाम किया है। कम अज़ कम ये तो हो सकता है कि आप जब कभी ना आ सकें या आपके मुतालिकीन ना आ सकें, पड़ोस ना आ सकें, दोस्त ना आ सकें, तो उनको एक तरह से आप दर्ज दे सकते हैं कि साहब आप कम अज़ कम वेबसाइट पे देखिए। तो वेबसाइट आपको पता नहीं है, वेबसाइट में हम इस वक्त सारी दुनिया में देखे जा रहे हैं और ये वेबसाइट के नतायज ये भी हैं कि रब पैदा करते हैं वो लोग और बाज बातें पूछते हैं कि साहब ये अवेलेबल है क्या, या पाबंदी से हो रहे हैं क्या। इस कसम से दुनिया के कई ममालिक से भी टेलीफोन पे भी रब पैदा होता है, और जहाँ इतना कुछ होता है वहाँ हम कितना कदर कर रहे हैं वो भी आपके सामने है। और मुझे इसमें भी ये कहने में भी कोई मुबालगा नहीं है कि हमारी सहाफत भी हमारा बड़ा ताउन करती है। जैसे कुछ हमारे खिताब होते हैं मुख्तसर करके भेजे जाते हैं और उनको अच्छी सुर्खियाँ लगा कर और काफ़ी अच्छे उन्वानात के साथ अखबार शाया करते हैं, और उसका नतीजा शायद आप में से हर कोई जानता होगा कि जो इंटरनेट पे जो अखबार डिस्प्ले होते हैं उसको दुनिया के कई मुकामात पे बिल्कुल वो ऐसे अखबार पढ़े जाते हैं जैसे आप घर में बैठ के अखबार पढ़ रहे हैं। आप में से कई को तजुर्बा होगा, लेकिन मैं मुतवज्जे इस वजह से कह रहा हूँ कि आप अपने अजीज़ अखारिब को भी लिखें कि इन वेबसाइट के ये इसके अंदर जो है वेबसाइट का नंबर भी दिया जाता है, यहाँ है देखिए वेबसाइट में, आप जब ये लेते हैं तो ये वेबसाइट का नंबर भी दे सकते हैं बाहर के बैरूनी आपके लोगों को जो जो भी मुतालिकीन हैं उनको। तो मैं मज़ीद ज़्यादा वक्त लिए आज के मेहमान मुकर्रर डॉक्टर इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ। हम इन तमाम स्कॉलर्स के उलमा के मशकूर होते हैं जो अपना वक्त निकाल कर यहाँ एजाजी तौर पर हमें मुखातिब करते हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये वो असाब हैं जिनमें से कई को बाहर जो है हवाई जहाज़ के किराए दे के बुलाया जाता है या ट्रेन का किराया दे के बुलाया जाता है या फाइव स्टार होटल में ठहराया जाता है, और वो लोग जब अपना कीमती वक्त देते हैं तो हमको भी चाहिए कि उनकी कदर करें और इस्तेफादा करें। मैंने इससे पहले भी कहा है कि अगर आप एक किताब पढ़ना चाहें तो शायद कई दिन या कई हफ्ते लग जाएंगे, मगर उसका निचोड़ आप यहाँ एक घंटे में हासिल कर ले सकते हैं। तो इस तरह से इसकी अहमियत है, मुझे कभी तवक्को है कि आप हमारे हमसे ताउन करेंगे और इन महाफिल के सिलसिले को कामयाब इससे जारी रखने का मौका देंगे। मैं डॉक्टर साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ और हमें मौका दें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमीन फऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि वकातमन नबियीन वन सौबान क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أنه سيكون في أمة كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه وأنا قاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله العظيم।
सारी हमद सताइश और सारी किबरियाए उस खालिक व कौन मकान के लिए सजावार है जिसने इस कायनात को वजूद बख्शा। दुरूद व सलाम तमाम अंबिया और मुरसलीन और बिलखसूस हज़रत महम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिन्हें अल्लाह ताला ने कातिमुन नबीयीन बनाकर मबूस फरमाया। काबिल एहतराम मेरे बुज़ुर्गों और अजीज़ नौजवान साथियों, ये अल्लाह तबारक व ताला का लाख लाख शुक्र उसका एहसान अज़ीम है कि जामे मस्जिद आलिया में गुज़िश्ता कई सालों से तारीख इस्लाम लेक्चर्स का सिलसिला चल रहा है। आज जो मौजू मैंने मुंतखब किया है, ये मौजू आजकल उम्मत मुस्लिमा के सफ़ों के दरमियान में एक मौजू बहस बना हुआ है, लेकिन मैं मौजूदा हालात को सामने रख कर नहीं बल्कि क़ादियानियत जो गुज़िश्ता कई दहों से उम्मत मुस्लिमा के एक नासूर बनी हुई है उसके अज़ायम और उसकी तालीमात को बेनकाब करने के लिए आज का ये मौजू मुंतखब किया हूँ। मैंने कुरान मजीद की एक आयत आपके सामने तिलावत की जो सूरह अहज़ाब की है, उसका तर्जुमा मैं पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं हैं बल्कि वो अल्लाह के रसूल और अंबिया के खातिम हैं। और हज़रत सौबान रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब होंगे, इनमें से हर एक अपने नबी होने का दावा करेगा, हालांकि मैं खातिमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। रवाहु मुस्लिम। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इस बात की पेशीन गोई कर दी थी कि मैं आखिरी नबी हूँ, खातिमुन नबीयीन हूँ और मुझ पर इस दीन का इतमाम हो चुका है। लेकिन इसके बावजूद मुख्तलिफ औकात के अंदर बहुत से लोग ऐसे पैदा होंगे जो अपने नबी होने का दावा करेंगे लेकिन उनके सारे दावे झूठे होंगे, क्योंकि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कज़्ज़ाब होंगे, ये झूठे होंगे। और उनकी तदाद भी अल्लाह के रसूल ने बता दी कि इनकी तदाद 30 के करीब होगी। तो इस तरीक़े से हम देखते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रुख़सत होने के बाद बातिल ताकतें इस बात की कोशिश करती रही कि किसी भी तरीक़े से मुसलमानों में इंतशार फैलाया जाए और इस्लाम की तालीमात को मस्त करके पेश किया जाए। चुनाचे मुख्तलिफ अदवार में बहुत से लोग झूठे नबी होने का दावा करके उम्मत मुस्लिमा के दरमियान में आए। मसलन हारिस बिन सईद, जिसका जहूर अब्दुल मलिक बिन मरवान के अहद में हुआ था और जिसने अपने नबी होने का दावा किया और बहुत से लोग उसके गलत अकायद की वजह से गुमराह भी हुए, लेकिन बाद में अब्दुल मलिक बिन मरवान ने उसे गिरफ़्तार करके कत्ल कर दिया। इसी तरीक़े से इसहाक़ अकरस और दूसरे झूठे मुद्दयान नबूवत पैदा हुए। आज जो झूठे मुद्दे नबी का हम यहाँ तस्करा कर रहे हैं वो ग़ुलाम अहमद क़ादियानी है। ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का जो मामला है, मैं ये बात आपके सामने वजाहत के साथ रखना चाहता हूँ कि क़ादियानियत महज एक बातिल अक़ीदा या गुमराह मजहबी फ़िरक़े का नाम नहीं है बल्कि मुसलमानों के वहदत मिल्ली को दरहम बरहम करने के मुनज़्ज़िम साजिश का नाम क़ादियानियत है। क़ादियानियत दरअसल खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस्लाम के ख़िलाफ़ ख़तरनाक बगावत है। क़ादियानियत को इस्लामी शरीयत के एक एक पहलू से बग़्ज़ और अदावत है। चुनाचे ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ने मुख्तलिफ़ मरहलों पर इस बात की कोशिश की कि उम्मत मुस्लिमा को इस्लाम से बरगश्ता कर दिया जाए। ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को जो कुछ शोहरत मिली और उसके बातिल अक़ायद को जिस अंदाज़ में दुनिया में फैलाया गया, अगर तारीख़ का मुताला करें तो हमारे सामने ये बात आती है कि ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की को जो बढ़ावा मिला वो दरअसल अंग्रेज़ों की सियासत का नतीजा है। ये अंग्रेज़ थे जिन्होंने ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को पैदा किया और उसको एक दीनी मनसब पर फायज़ किया और उसके बाद लोगों को गुमराह किया। उसकी वजह क्या है? उसकी पहली वजह यह है कि 19वीं सदी के इब्तदाई दौर का अगर आप मुताला करें तो आपको मालूम होता है कि मुसलमानों के बहुत से उलमा इकराम और मुसलमानों के जो सच्चे बहीका थे वो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ में जंग पर उतर आए थे। उन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत को जिहाद से ताबीर किया था।
चुनाचे सबसे पहले हज़रत सैयद अहमद शहीद का नाम मिलता है कि जिन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ में जिहाद का ऐलान किया। फिर कुछ अरसा नहीं गुज़रा कि जमालुद्दीन अफ़गानी ने तहरीक इत्तेहाद इस्लामी के बैनर तले मुसलमानों को इस्लाम की तरफ रागिब किया और उनको सच्चा और पक्का मुसलमान बनाने की कोशिश की। ये वो हालात थे जिनके अंदर अंग्रेज़ों ने यह महसूस किया कि अगर मुसलमानों के सामने इस्लाम की सही तस्वीर आ जाए और मुसलमान सच्चे मुसलमान बन जाएंगे तो फिर हमारे इख्तदार को यहाँ पर दबाव नहीं मिल सकेगा, हम अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो सकेंगे। चुनांचे आप जानते हैं कि अंग्रेज़ों को एक एजेंट मिल गया जिसे तारीख ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के नाम से जानती है। ये कोई मजहबी पेशवा नहीं था या इसकी कोई ऐसी मालूमात नहीं थी कि जिसकी बुनियाद पर लोग उसकी तालीमात को कबूल करते, बल्कि इसने अंग्रेज़ के एजेंट के तौर पर अपने काम का आगाज़ किया। और जैसे ही उसने मनसब तजदीद का दावा किया, फिर उसके बाद वो इमाम महदी कहलाया और कुछ दिनों बाद मसीह मौऊद होने का दावा किया और आखिरकार नबूवत का तख्त बिछा दिया और ऐलान किया कि मैं नबी हूँ। इस तरीक़े से हर मरहले पर अंग्रेज़ों ने ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का साथ दिया और वो महदी मौऊद से अपनी नबूवत का उसने दावा किया। चुनाचे खुद उसने अपनी कई किताबों के अंदर अंग्रेज़ों से वफादारी का बारहा इजहार किया। वो अपनी तसनीफ़ में लिखता है, मैं उसका कोटेशन यहाँ पढ़ता हूँ ताकि आपको मालूम हो जाए कि वो खुद अपने ताल्लुक से क्या कहते थे। ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को कोट कर रहा हूँ कि मेरी उम्र का अक्सर हिस्सा इस सल्तनत अंग्रेज़ी की ताईद और हिमायत में गुज़रा और मैंने ममानियत जिहाद और अंग्रेज़ की इताअत के बारे में इस कदर किताबें लिखी है और इश्तहार शाये किए हैं कि अगर वो रसायल और किताबें इकट्ठा की जाए तो 50 अलमारियां इनसे भर सकती हैं। मैंने ऐसी कई किताबों को तमाम ममालिक अरब, मिस्र और शाम और काबुल और रोम तक पहुंचा दिया है। आगे ग़ुलाम अहमद क़ादियानी तहरीर करता है कि मैं इब्तदाई उम्र से इस वक्त तक जो करीबन 60 बरस की उम्र को पहुँचा हूँ अपनी ज़बान और अपने कलम से गवर्नमेंट इंग्लिशिया की सच्ची मोहब्बत, खैरख्वाही और हमदर्दी की बातें उनके सामने रख रहा हूँ ताकि मुसलमानों के दिल अंग्रेज़ों की तरफ आ जाएं। और मैं यकीन रखता हूँ कि जैसे जैसे मेरे मुरीद बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे मसले जिहाद के मोतकिद कम होते जाएंगे, क्योंकि मुझे मसीह और महदी मान लेना है, मसले जिहाद का इनकार करना है। आप जानते हैं कि सैयद अहमद शहीद ने अंग्रेज़ों के खिलाफ में जिहाद की बात की थी, जमालुद्दीन अफ़गानी ने अंग्रेज़ों के खिलाफ में जिहाद की बात की थी, क्योंकि अंग्रेज़ उस वक्त जो पॉलिसी अख्तियार किए थे वो बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ थी, मुसलमानों के मफाद के खिलाफ थी। चुनांचे ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को इस बात पर मुतय्यन किया गया कि वो मुसलमानों को ये बावर कराने की कोशिश करे कि इस्लाम में जिहाद नाम की कोई चीज़ नहीं है, जिहाद करना मुसलमानों के लिए फ़र्ज़ नहीं है। चुनाचे इब्तदाई उसकी जो तालीमात है और जो तहरीरें हैं उससे इसी बात का पता मिलता है कि उसने अंग्रेज़ के एजेंडे को पूरा करने की उसने कोशिश की। चुनाचे ऐसे वक्त जबकि मुसलमान अंग्रेज़ों के खिलाफ में जदोजहद कर रहे थे और पूरी तरीक़े से अंग्रेज़ों के खिलाफ महाजाराई की जा रही थी, इस फितने कादियत ने इस तरीक़े से प्रोपेगंडा किया कि उस दौर के अंग्रेज़ी अखबारात ख़ास तौर पर और फिर अंग्रेज़ ऑफिसर्स मसले क़ादियानियत को लोगों के दरमियान में इस तरीक़े से पेश करते रहे कि आइंदा चलकर ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की हिम्मत इस कदर बढ़ गई कि उसने ऐसे ऐसे गुस्ताखाना कलिमात कहे हैं कि जिसका तसव्वुर मैं और आप भी नहीं कर सकते हैं। उसके अपने अल्फाज हैं, वो ऐलान करता है कि क़ादियानियत ने साफ तौर पर ऐलान किया कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी नऊज़बिल्ला सुम्मा नऊज़बिल्ला न सिर्फ सहाबा इकराम और उम्मत के जलील क़द्र औलिया मुजद्दीन और अइम्मा उज़्ज़ाम से बरतर हैं बल्कि बहुत से उलुल अज़्म अंबिया इकराम से भी बढ़कर ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का मुकाम और मर्तबा है। उसके खुलफा ने, उसके मुरीदी ने जो किताबें लिखी है उसके अंदर ये सारी तहरीरें मौजूद है। उसका एक मुरीद ये लिखता है आगे कि क़ादियानियत की नज़र में असहाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाब ग़ुलाम अहमद में कोई फ़र्क और इम्तियाज़ नहीं है, यानी नऊज़ बिल्लाह सहाबा इकराम का जो मुकाम और मर्तबा है, अल्लाह के रसूल ने सहाबा इकराम के ताल्लुक से जो बात कही थी, असहाब कन्नुजूम
بِأَيِّهِمْ اِخْتَدَيْتُمْ اِحْدَتَيْتُمْ کہ میرے صحابہ اکرام آسمان کے ستاروں کے مانند ہے, تم جس کی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. ایسے جلیل القدر صحابہ اکرام اور ایسی جلیل القدر شخصیتیں جنہوں نے اسلام کے لیے اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا, جنہوں نے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا, اپنے وطن کو چھوڑا, اپنی مال و دولت کو قربان کر دیا اور اپنی جانوں کو بدر و حنین میں قربان کیا, ایسی برگزیدہ ہستیوں کے ساتھ غلام احمد قادیانی کے مرید اپنے آپ کو ملاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام کا جو مقام ہے وہ مقام نعوذ باللہ غلام احمد قادیانی کے ماننے والوں کا مقام ہے. اور اس کی جرت آپ دیکھیے, آگے وہ کہتا ہے کہ قادیانیت کا یہ دعویٰ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا مرتبہ نعوذ باللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر بلکہ شاید اس سے کچھ زیادہ ہی ہے. اس کے خلفہ خلفاء راشدین کے ہمسر ہیں, اس کا شہر قادیان. آپ دیکھیے الفاظ, یہ پورے میں نے قادیانی کتابوں میں سے لیا ہے کہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس کا شہر قادیان شرف و مجد میں مکہ معظمہ اور مدینۃ رسول کا ہم پلہ ہے, اور قادیان کا سفر مکہ مکرمہ کے حج سے کم تر نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ قادیان یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ اگر قادیان کو کوئی شخص چلا جائے تو اس نے حج ادا کر لیا ہے, قادیان پر اس نے اگر قدم رکھا تو مکہ اور مدینہ سے بڑھ کر اس کو ثواب مل گیا ہے. اس قسم کے بےہودہ اور باطل عقائد کے ساتھ یہ تحریک آگے بڑھتی رہی ہے. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ ایسے نظریات رکھنے والے لازمی طور پر وہ جو ہے نا مسلمان تو کیا ایک شریف انسان بھی نہیں کہلا سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو مذہب گزشتہ 1400 سال سے ساری انسانیت کی رہنمائی کرتا رہا اس کے اندر سے بعض چیزوں کو لے کر اپنے آپ کو بڑا کرنے کی پیش کیا اور انہوں نے اسلام کی تعلیمات کو مسخ کرنے کی کوشش کی. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ قادیانیوں کے خلاف جد و جہد آج سے نہیں کی جا رہی ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج کچھ جماعتیں, کچھ ادارے, کچھ شخصیتیں قادیانیت کے تعلق سے کہہ رہی ہے تو ابھی یہ کام ہو رہا نہیں. جس وقت ان کا پروپیگنڈا شروع ہوا اور انگریزوں کی تائید سے جب یہ لوگ آگے بڑھنے لگے تو آپ دیکھتے ہیں کہ خود اس دور کے اندر بڑے بڑے علماء کرام پیدا ہوئے, بڑی بڑی شخصیتیں پیدا ہوئی. چنانچہ ان شخصیتوں کے اندر میں دو چار کے نام یہاں پر لینا چاہتا ہوں کہ ایسے وقت جبکہ انگریزوں کی پوری سرپرستی ان کو حاصل تھی اور کوئی شخص قادیانیت کے خلاف کوئی الفاظ ادا نہیں کر سکتا تھا, ایسے ماحول کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اس دور کے دور اندیش علماء کرام, دانشوران قوم اور ارباب فکر و نظر نے قادیانی فتنے کو محسوس کیا اور اپنی زبان اور قلم سے اس فتنے کی جڑ کو کاٹنے کی پوری کوشش کی. چنانچہ ان مجاہدین اسلام میں خاص طور پر مولانا محمد حسین بٹالوی, مولانا محمد علی مونگیری جو بانی ندوۃ العلماء ہیں, مولانا ثناء اللہ امرتسری, مولانا انور شاہ کاشمیری اور اسی طریقے سے مولانا سید ابو العالی مودودی اور مولانا سید ابو الحسن علی ندوی کے نام آتے ہیں کہ جنہوں نے فتنہ قادینیت کے خلاف میں بھرپور انداز میں جہاد کیا ہے, بھرپور انداز میں اس کی مخالفت کی ہے. چنانچہ ایک ایسی شخصیت کا نام میں آپ کے سامنے لینا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے باضابطہ قادیانیوں سے جہاد کیا ہے, وہ شخصیت کا نام ہے مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری. عطا اللہ شاہ بخاری نے صرف زبان اور قلم سے کام نہیں لیا بلکہ انہوں نے اس باطل فرقے کے خلاف, اس گمراہ نظریات رکھنے والوں کے خلاف میں باضابطہ جنگ کی اور ان کی تنظیم جو تھی مجلس احرار اسلام اس کے تحت انہوں نے قادیانیوں کے تعلق سے بڑی جو ہے نا کشمکش کی اور ان سے برسر پیکار ہوئے. چنانچہ ہر دور کے اندر بڑی بڑی شخصیتیں ہم کو ملتی ہیں. خود علامہ اقبال آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک شاعر تھے, وہ ایک بڑے فلسفی تھے, وہ کوئی عالم دین اس معنی میں نہیں تھے کہ انہوں نے کسی دینی مدرسے سے کوئی عالم کی ڈگری نہیں لی تھی, لیکن علامہ اقبال کے خطبات کو آپ پڑھیے, علامہ اقبال کے نظریات کو اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ علامہ اقبال نے بہت ہی کھل کر قادیانیت کی مخالفت کی. چنانچہ اس دور کے ایک انگریزی اخبار اسٹیٹس مین کے اندر انہوں نے باضابطہ ایک مضمون لکھا اور اس مضمون کے اندر انہوں نے یہ جملے دہرائے کہ قادیانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے متوازی ایک علیحدہ نبوت پر ایک نئے گروہ کی بنیاد رکھنے کی منظم کوشش کا نام ہے. یعنی یہ کوئی مسلمانوں کی تنظیم نہیں ہے, یہ کوئی اسلام کی تبلیغ کا کام کرنے والی تنظیم نہیں ہے, بلکہ اقبال نے صاف الفاظ میں لکھا کہ قادیانیت
नबुवत मोहम्मदी के खिलाफ एक बगावत है, इस्लाम के खिलाफ एक साजिश है और एक ऐसा बातिल ग्रोह है जिसका मुस्लिम उम्मत से कोई ताल्लुक नहीं हो सकता है। आज नहीं, 60-70 साल पहले इकबाल ने यह बात दुनिया के सामने पेश की कि ये जो ग्रोह उठा है, ये जो दावा करता है कि हम मुसलमान हैं और हमारे जो नबी है गुलाम अहमद कादियानी हैं, तो उनके पूरे गलत नज़रियात को इकबाल ने, मौलाना मौदूदी ने, मौलाना अली मियां ने, मौलाना सनाउल्ला अमृतसरी ने और फिर अताउल्ला शाह बुखारी ने बड़े ही साफ अंदाज में और बड़े ठोस दलायल के साथ उनकी मुखालफत की है। चुनाचे एक ऐसा मरहला भी आया था कि जब हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इकबाल से यह सवाल किया था कि मुसलमान खादियानियों को इस्लाम से जुदा करने पर क्यों इसरार करते हैं। अंग्रेज अब यहाँ से चले गए, अंग्रेजी दौर ख़त्म हो गया और अंग्रेज़ों की सरपरस्ती ख़त्म हो गई, तो आप जानते हैं कि जो हुकूमतें बनी इन हुकूमतों ने खादियानियों की सरपरस्ती की। चुनाचे इब्तिदा में पंडित नेहरू के जहन में भी ये सवाल था कि आखिर ये लोग अपने आप को जो मुसलमान कहते हैं, आम मुसलमान इनकी क्यों मुखालफत करते हैं, क्यों उनको इस्लाम से खारिज करते हैं। चुनाचे ये सवाल उन्होंने एक आम आदमी से नहीं बल्कि इकबाल से ये सवाल किया कि आखिर क्या वजह है कि आप लोग इसकी मुखालफत करते हैं। इकबाल ने जो जवाब दिया, अल्लामा इकबाल ने उनको जवाब दिया, हम इस बात पर मुसिर हैं कि कादियानी तहरीक नबी अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से नबी हिंदी की उम्मत को तराशने की कोशिश कर रही है। यानी कितना अच्छा जुमला उन्होंने कहा कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने अरब से इस्लाम का आगाज किया था और वो इस्लाम जो हिंदुस्तान तक पहुंचा, आज गुलाम अहमद कादियानी ये चाहता है कि बर सगीर हिंद पाक के मुसलमान अपने नबी अकरम से रिश्ता तोड़ ले, उस दीन से और शरीयत से अपना ताल्लुक ख़त्म करें जो शरीयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाई थी, और उनके बजाय वो अपनी झूठी नबूवत का दावा करता है। तो इस तरीक़े से इकबाल ने बहुत से मकामात पर उसकी मुखालफत की है। चुनाचे एक मौरिख लिखता है कि अल्लाह ताला ने अकीदे खत्म नबूवत की अहमियत के लिए अल्लामा इकबाल का सीना खोल दिया था और उस हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ थे कि यकीदा ही इस्लाम की हयात इज्तिमाई और उम्मत की शिराजबंदी का वाहिद महाफिज है। यानी अकीदे इस्लामी, अकीदे इस्लामी क्या है? अल्लाह को एक मानना और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबुवत पर ईमान लाना और इस बात पर ईमान लाना कि आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं, इसके बाद कोई नबी आने वाले नहीं है जब तक के आपका ईमान मुकम्मल नहीं होता है। कोई शख्स अगर ये कहे कि मैं अल्लाह के रसूल को तो रसूल मानता हूँ लेकिन खातिमुन नबीयीन नहीं मानता हूँ, तो इस्लाम से खारिज हो जाता है। खातिमुन नबीयीन मानना शर्त है, क्योंकि कुरान मजीद की वो आयत मैंने आपके सामने रख दी, सूरह अहज़ाब की आयत, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने खुद ऐलान फरमाया कि वो अल्लाह के रसूल हैं और अंबिया के खातिम हैं, यानी अब कोई नबी आने वाला नहीं है। और खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि ला नबी आबादी अना खातिमुन नबीयीन, कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। तो ये जब ऐलान अल्लाह ताला की तरफ से हो गया, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक आ गया, तो फिर उसके बाद दुनिया के किसी भी हिस्से में और दुनिया के किसी भी वक्त में अगर कोई शख्स अपने नबी होने का दावा करता है तो वो सिवाय झूठे दावे के और कुछ नहीं हो सकता। इसमें किसी कसम की कोई दो राय नहीं हो सकती है। चुनाचे इकबाल ने जो बात कही थी वो ये थी कि मुसलमानों की अकीदे इस्लामी उनकी हयात इज्तिमाई के लिए ज़रूरी है। मुसलमान उसी वक्त सच्चा मुसलमान रहेगा, सही मोमिन रहेगा, जब तक के वो इस अकीदे के साथ जिंदा रहे कि उसका अल्लाह एक है और नबी उसके आखिरी नबी है, उसके बाद कोई नबूवत का सिलसिला बाकी नहीं है। चुनाचे हम देखते हैं इसी बुनियाद पर यह बात होती रही, लेकिन बड़ी अफसोस की बात यह है कि कादियानी जो बिल्कुल इस्लाम से कटे हुए हैं और बातिल अकायद रखते हैं, उन्होंने हमेशा मुसलमानों की सफ़ों में घुसकर मुसलमानों को और फिर दुनिया को धोखा देने की कोशिश की है। मैं उनके दो चार कोटेशन और आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि आपको मालूम हो जाए कि उनकी हकीकत क्या है, क्यों हम इसको एक बातिल फिरका करार देते हैं, क्यों इसको हम खारिज इस्लाम करार देते हैं, उसकी वजूहात क्या हैं। सबसे पहली वजह तो ये है, आप जानते हैं कि खुद गुलाम अहमद कादियानी और उनके मानने वालों ने ऐलान किया, क्या ऐलान किया, उनकी किताबों में से है, कादियानी तहरीरों में से ये तहरीर मिलती है कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम
यानी गुलाम अहमद कादियानी ने सख्ती से ताकीद फरमाई है कि किसी अहमदी को गैर अहमदी के पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। यानी जो गुलाम अहमद कादियानी को अपना नबी मानता है, जो उसको अपना पेशवा मानता है, उसके लिए जायज नहीं है कि वह आम मुसलमान के पीछे नमाज पढ़े। जब वह नमाज नहीं पढ़ता है तो फिर वह अपने आप को मुसलमान कैसे कहला सकता है। खुद उनकी तहरीरों के जरिए से यह बात साबित की जा सकती है कि वो एक बातिल फिरका है जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। चुनाचे आगे वो कहता है कि हमारा फर्ज है कि हम गैर अहमदियों को मुसलमान न समझें और उनके पीछे नमाज न पढ़े, क्योंकि हमारे नजदीक वो खुदा ताला के एक नबी के मुनकिर हैं। आप गौर फरमाइए, वो गुलाम अहमद कादियानी को नबी मानते हैं और ये कहते हैं कि जो गुलाम अहमद कादियानी को नबी नहीं मानता है वो नबी का मुनकिर है, लिहाजा उसके पीछे नमाज नहीं हो सकती है। फिर आगे और एक तहरीर में है, अगर किसी गैर अहमदी का छोटा बच्चा मर जाए तो उसका जनाजा की उसकी जनाजे की नमाज न पढ़ी जाए। क्यों? इसलिए कि वो गैर अहमदी का बच्चा है। आप गौर फरमाइए, एक आम मुसलमान के बच्चे का भी अगर इंतकाल हो जाए तो कहा यह जाता है कि उसकी नमाज न पढ़ी जाए। फिर आगे उसने ये कहा कि गैर अहमदियों को अपनी लड़कियों से निकाह न किया जाए, उनको लड़कियां देना हराम करार दिया गया, उनके जनाजे पढ़ने से रोक दिया गया और फिर उनसे किसी किस्म का भी दीनी और दुनियावी ताल्लुक को रखना नाजायज करार दिया गया। ये उनकी अपनी तालीमात में, उनकी अपनी तहरीरों में हमको मिलता है, जिसकी बुनियाद पर यह बात बहुत वजाहत के साथ आ जाती है कि गुलाम अहमद कादियानी अपने फिक्र की बुनियाद पर, अपने बातिल अकायद की बुनियाद पर खारिज इस्लाम हैं। मुसलमानों का कोई फिरका और मुसलमानों का कोई मसलक उनको मुसलमान तसव्वुर नहीं करता है। इसलिए नहीं तसव्वुर करता है कि वो खत्म नबुव्वत के मुनकिर है, वो इस बात के मुनकिर है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, वो इस बात के मुनकिर है कि आम मुसलमानों के पीछे नमाज हो जाती है लेकिन वो आम मुसलमानों के पीछे नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं है, आम मुसलमानों के साथ के खानदान में अपनी लड़की देने या लेने को तैयार नहीं है। ये सारी चीजें इस बात की तरफ इशारा करती है कि इस फिरके ने अंग्रेजों के मंसूबों को रूबावन लाने के लिए और मुसलमानों को इस्लाम की सही तालीमात से दूर करने के लिए और फिर मुसलमानों के अंदर एक दरार पैदा करने के लिए एक नया हरबा कादियानियत के नाम से उन्होंने इस्तेमाल किया और फिर यह कादियानियत इस तरीके से फैलती चली गई, इस तरीके से फैलती चली गई कि जब पाकिस्तान बना और पाकिस्तान का नाम जानते हैं कि वो एक इस्लामी मुल्क है, ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान उसका नाम रखा गया, लेकिन अंग्रेजों ने मोहम्मद अली जिन्ना पर दबाव डाला कि वो कादियानी फिरके को भी अपनी वजारत में नुमाइंदगी दे। चुनाचे पाकिस्तान के पहले वजीर खारजा जो रहा वो सर जफरुल्ला खान और वो कादियानी था और उसको मोहम्मद अली जिन्ना की काबीना में शामिल किया गया। क्यों? इसलिए कि अंग्रेजों का दबाव था और जफरुल्ला खान वो शख्स है जिसने मोहम्मद अली जिन्ना के नमाज जनाजा में शिरकत नहीं की। वजीर खारजा था, वो काबीना में शामिल था, वो हुकूमत में शामिल था, लेकिन इसके बावजूद जफर अली खान ने अपने अकीदे की बुनियाद पर, क्योंकि गुलाम अहमद कादियानी ने यह कह दिया था कि किसी गैर अहमदी की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी जा सकती है, चुनाचे इस बुनियाद पर सर जफरुल्ला खान ने मोहम्मद अली जिन्ना की नमाज जनाजा में भी शिरकत नहीं की। उसके बाद पाकिस्तानियों को एहसास हुआ कि वाकई ये फिरका इस्लाम से खारिज है, इसका इस्लाम से कुछ लेना देना नहीं है। चुनाचे 1953 में पाकिस्तान के पूरे उलमाए कराम बैठे, दानिश्वराने कौम बैठे और उसके बाद उन्होंने मुत्तफ़िका तौर पर यह फैसला किया और हुकूमत से उन्होंने मतालबा किया कि पाकिस्तान एक इस्लामी ममलिकत है और इस ममलिकत के अंदर खादियानियों को मुसलमानों का दर्जा नहीं दिया जा सकता है, वो मुसलमान नहीं है, वो खारिज इस्लाम है। चुनाचे एक तहरीक चलाई गई, इस पर बड़ा एहतजाज हुआ, हुकूमत ने उस तहरीक को कुचलने की कोशिश की लेकिन आप जानते हैं आवामी एहतजाज के सामने उनको झुकना पड़ा और बड़े बड़े उलमा इकराम उस दौर में थे, उन सारे उलमा इकराम ने बाजाबता हुकूमत से ये मतालबा किया कि उनको दायरे इस्लाम से खारिज तसव्वुर किया जाए, लेकिन हुकूमत ने उस दौर के जो बड़े उलमाए कराम थे उनको बहुत सों को गिरफ्तार किया और जो सबसे अहम जो रहनुमा थे उस तहरीक के मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी को, उनको फांसी की सजा का ऐलान किया गया। कहा गया कि मुसलमानों में आप इंतशार फैला रहे,
आपका जुर्म यह है कि आप जो है ना ऐसे फिरके को कार इस्लाम करार दे रहे हैं जो है ना अपनी कुछ तालीमात रखता है। चुनाचे आप जानते हैं कि मौलाना मौदूदी को इस जुर्म पर कि उन्होंने एक रिसाला लिखा खादियाना क्या है और उसके अंदर उन्होंने दलायल दिए बाज़ाब्ता कि क्यों ये फिरका कार इस्लाम है, क्यों इसको इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। हुकूमत ने मौलाना मौदूदी के उन तजावीज पर गौर करने के बजाय और मुसलमानों के मतालेब पर गौर करने के बजाय मौलाना मौदूदी के लिए फांसी का फंदा तैयार किया, लेकिन सारे आलम इस्लाम से दबाव पड़ा। सऊदी अरब और दीगर मुस्लिम हुक्मरानों ने कहा कि अगर पाकिस्तान के हुक्मरान मौदूदी साहब को अगर फांसी देते हैं तो फिर याद रख लीजिए कि पाकिस्तान का हशर बहुत ही इबरतनाक होगा, क्योंकि मुसलमानों के जज्बात बहुत ही बिफरे हुए थे और वो खादियानियों को एक बातिल फिरका करार दे चुके थे। चुनाचे इतना इंटरनेशनल लेवल पर दबाव पड़ा कि मौलाना मौदूदी की फांसी की सजा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया गया और कुछ महीने तक मौलाना मौदूदी जेल में रहे, खैर बाद में रिहा हो गए और उसके बाद ये तहरीक चली और आज आप जानते हैं कि पाकिस्तान में वहां की हुकूमत ने जब 1953 से लेकर अब तक बहरहाल वो फिरका वहां पर खारिज इस्लाम तसव्वुर किया जाता है उसको दायरे इस्लाम से खारिज कर दिया गया। लेकिन दीगर ममालिक में जिसमें हमारा मुल्क हिंदुस्तान शामिल है और चूंकि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है और इस मुल्क में चूंकि हुकूमत किसी मजहब की सरपरस्ती नहीं करती है लिहाजा कोई हुकूमत किसी मजहब को किसी मजहब से खारिज करने का इख्तियार नहीं रखती है, लेकिन मुसलमानों की जिम्मेदारी है, मुस्लिम उलमा की जिम्मेदारी है, मुस्लिम दानिश्वरों की जिम्मेदारी है कि वह ऐसे बातिल अकायद रखने वालों को जो जिनका ताल्लुक इस्लाम से दूर का भी नहीं है, अगर मैं उनकी सारी तालीमात को पेश करूंगा तो काफी वक्त लग जाएगा कि वो लोग ये कहते हैं कि हमारी नमाज अलग, हमारा रोजा अलग, हमारा हज अलग, हमारा मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं है, क्यों कि हमारी तालीमात बिल्कुल अलग है। जब ये ऐलान वो खुद अपने तौर पे करते हैं तो फिर क्या वजह है कि उनको मुसलमानों से जोड़कर रखा जाए, सवाल ही पैदा नहीं हो सकता है। क्यों पैदा नहीं हो सकता है कि इसलिए कि वो दीन के अहम मामलात से लेकर दीन के छोटे छोटे मामलात में भी इस्लाम से मुखालिफ नजरिया रखते हैं। मसलन जिहाद का मामला है, इस्लाम में जिहाद को फर्ज करार दिया गया बाज नागहानी हालात के अंदर और फिर इस्लाम ने जकात को फर्ज करार दिया, लेकिन खादियानियत को अगर आप देखेंगे तो उनके पास ना जिहाद का जिक्र है ना उनके पास जकात का जिक्र है। इसी तरीके से इस्लाम ने सारे लोगों के साथ सिले रहमी की बात की, सारे मजाहिब को लेकर चलने की बात की, लेकिन खादियानियत का पूरा मंबा और पूरा मरकज इस्लाम दुश्मनी है। मुसलमानों के खिलाफ पे काम करना, मुसलमानों के खिलाफ पे साजिशें करना, इस तरीके से ये फिरका मुसलमानों के सफों में रहकर मुसलमानों का आस्तीन का सांप बनता रहा। इसीलिए आप जानते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जितने मुसलमानों के मसलक हैं, चाहे वो आपके हनफी हो, चाहे शाफई हो, चाहे मालिकी हो, चाहे हम्बली हो, इन सब का मुत्तफ़िका फैसला है कि गुलाम अहमद कादियानी के मानने वाले या कादियानियत जो है दायरे इस्लाम से खारिज है, इसमें किसी किस्म की कोई दो राय नहीं है। हिंदुस्तान के अंदर जितने फिरके हैं, जितने मसालिक हैं, इन सब का मुत्तफ़िका फैसला इल्मी दलाइल की बुनियाद पर यह है कि इस फिरके का मुसलमानों से या इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, ये खारिज इस्लाम है। इसके बावजूद आप जानते हैं कि कादियानियत के मानने वाले या गुलाम अहमद कादियानी के चाहने वाले हमेशा मुख्तलिफ अंदाज में मुसलमानों को भटकाते हैं, मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं और अपना इबादत खाना बनाते हैं तो ऐलान करते हैं कि मस्जिद है, अपना कोई दीनी प्रोग्राम करते हैं तो कहते हैं कि इस्लाम की तबलीग पेश की जा रही है, हालांकि वहां पर इस्लाम के खिलाफ में बातें पेश की जाती है। इसके अंदर पहली बात यह है कि आज सारी दुनिया में जो खादियानियत आपको फैलती हुई नजर आ रही है उसकी दो वजूहात है। एक वजह तो यह है कि हुकूमतें इनकी सरपरस्ती कर रही हैं, मुख्तलिफ हुकूमतें और खासतौर मगरबी ममालिक खादियानियत को इस तरीके से बढ़ावा देते हैं। आप जानते हैं कि कनाडा में, न्यूयॉर्क में और दीगर शहरों में इनके बड़े बड़े जो है ना मराकज कायम है और वहां से वो अपने टीवी चैनल्स के जरिए अपने प्रोपेगेंडे को दुनिया के सामने लाते हैं। तो ये हुकूमतों की जो सरपरस्ती इनको हासिल है, इसकी एक वजह है। और दूसरी जो वजह है वो मीडिया है कि हमारा जो मगरबी मीडिया है जो मुखालिफ इस्लाम है, वो मीडिया हमेशा खादियानियत के बातिल अकायद को इस तरीके से पेश करता है, इस तरीके से उसकी तस्वीर पेश की जाती है कि वाकई यही इस्लाम है,
यही सही दीन है। इस बुनियाद पर हमारे जो लोग दीन से नावाकिफ हैं, दीन की मालूमात नहीं रखते हैं, वो इसके जो है सो फरेब में आ जाते हैं। चुनांचे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुसलमानों के बहुत से खानदान और मुसलमानों के बहुत से घराने कादियानियत का शिकार होते जा रहे हैं। दौलत की बुनियाद पर, लालच की बुनियाद पर या किसी और बुनियाद पर आप देखते हैं हमारे अपने शहर के अतराफ में कितने ही लोग कादियानियत को जो है ना कबूल करते जा रहे हैं। अब ये अलग बात है कि गुज़िश्ता चंद सालों से कुछ कोशिशें हो रही है, कुछ जदोजहद हो रही है, तो लोग तौबा करके फिर एक मरतबा अपने असल दीन की तरफ आ रहे हैं। तो हमारा कहना यह है कि कादियानियत जो अपने उनकी अपनी तालीमात की बुनियाद पर उन्होंने ऐलान कर दिया कि गुलाम अहमद कादियानी हमारे नबी हैं, हम खातिमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते हैं, और फिर हमारा कादियान हमारे लिए मरकजी हैसियत रखता है, मक्के और मदीने से बढ़कर उसका मुकाम है, हमारे जो चाहने वाले गुलाम अहमद कादियानी के नऊज़ बिल्ला उनका मकाम मुसलमानों के सहाबा कराम बल्कि उनसे बढ़कर है, और गुलाम अहमद कादियानी का मकाम दीगर अंबिया और मुरसलिन से बढ़कर है, तो ये सारे बातिल अकायद हैं। कोई मुसलमान इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। ये सरासर गुस्ताखी है, ये सरासर झूठ है, और सरासर जो है ना ये इस्लाम दुश्मनी है। इसी बुनियाद पर मुसलमानों का हमेशा से ये मतालबा रहा कि इसे बातिल फ़िरका करार दिया जाए, इसे इस्लाम से खारिज कर दिया जाए, और मुसलमानों की जो मौकूफ़ा जायदादें हैं इन पर से इस कब्ज़े को बर्खास्त किया जाए। काबिले मुबारकबाद है हमारे आंध्र प्रदेश का वक्फ बोर्ड और उसके सदर नशीन, उन्होंने एक जुरतमंदाना फैसला किया, और वो जुरतमंदाना फैसला ये था कि उन्होंने कहा कि कादियानी एक बातिल फ़िरका है, लिहाजा जितनी जायदादें जो मुस्लिम औकाफ की जायदादें हैं उनके कब्जे में हैं, हम उसका जैसे वापस लेंगे, और वो मुसलमानों के आम मुसलमानों के मफाद के लिए और उनकी फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल की जाएंगे। तो वक्फ बोर्ड जो कि एक मुसलमानों का नुमाइंदा है, उसने अपनी जो कोशिश है उसने बहरहाल कोशिश की है, लेकिन असल जिम्मेदारी मुसलमान उलमा पर आयद होती है, उन उलमाए कराम पर, उन दानिश्वारान कौम पर जो ये जानते हैं कि कादियानियत क्या है, उसके बातिल अकायद क्या है, उससे मुसलमानों को कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। एक मुफक्किर ने बड़ी अच्छी बात लिखी है, मैं वो पढ़कर अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं। उन्होंने लिखा है कि कादियानियत आलम इस्लाम के जिस्म का वो फासिद मादा है जो अपने जहर के जरिए उम्मत मुस्लिमा की बुनियादों को खोखला कर रहा है। आप गौर फरमाइए कि जिस्म में जिस तरीके से कैंसर हो जाता है, एक फोड़ा हो जाता है, जब तक के उस फोड़े को आप काट ना दे उस वक्त तक के जिस्म सेहतमंद नहीं हो सकता है, वरना वो फोड़ा पूरे जिस्म को जहरालूद कर देता है और इंसान मौत के घाट में चले जाता है और वो दुनिया से रुखसत हो जाता है। इसी तरीके से कादियानियत एक नासूर है उम्मत मुस्लिमा के लिए, अगर इस नासूर को आप खत्म नहीं करेंगे, इसके खिलाफ में आप अपने कलम के जरिए अपनी जबान के जरिए आम मुसलमानों को मुतवज्जे नहीं करेंगे और दीगर कौमों को मुतवज्जे नहीं करेंगे, उस वक्त तक के आपका ये नासूर आपके जिस्म को खोखला कर देगा। आज आप कुरान पढ़ते हैं तर्जुमे के साथ, आज आप हदीस पढ़ते हैं तर्जुमे के साथ, आज आप इन महाफिल में आते हैं, लेकिन आज के 30 साल के बाद हमारी नौजवान नस्ल जो ना दीनी महाफिल में आती है, ना कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ सकती है, ना हदीस तर्जुमे के साथ पढ़ सकती है, आप बताइए ये नौकज नस्ल का क्या होगा अगर हम खामोश बैठ जाएंगे और हम कादियानियत को हम समझेंगे कि भाई एक है, एक मजहब है, एक फिरका है, ठीक है उलमा कुछ काम करे कर लेने दीजिए। याद रख लीजिए, हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि वह कादियानियत के खिलाफ में उठ खड़ा हो, क्योंकि ये एक ऐसा फोड़ा है कि इसको अगर आप जिस्म से नहीं काटेंगे तो ये आपको खा जाएगा, आपके तशक्कुस को खत्म कर देगा। चुनाचे आगे लिखा है कि ये कादियानियत वहदत कलमा को पारा पारा करके दुनिया इस्लाम को इंतशार फिक्र मुब्तला करती है कि ये जो कलमे की बुनियाद पर सारी उम्मत जो मुत्तहिद है, इसमें लाख इख्तलाफ अपनी जगह पर है लेकिन कलमे की बुनियाद पर मुत्तहिद है, सबका कलमा एक है, सब एक तरह की नमाज पढ़ते हैं, सब रमजान के रोजे रखते हैं, लेकिन अगर कादियानियत को फरोग हासिल हो तो फिर कलमा भी बदल जाएगा, नमाज का तरीका भी बदल जाएगा, और फिर दूसरे चीजें भी बदल जाएंगी, इससे उम्मत का इत्तेहाद खत्म हो जाएगा, उम्मत की दीनी फिक्र खत्म हो जाएगी, और फिर कादियानियत इस्लाम के हकीकी सरचश्मों, उसके असल माकस और मुस्तनद बुजुर्गों पर एतमाद को मुतजलजल कर देती है। आप जानते हैं हकीकी सरचश्मे मुसलमानों के क्या है, कुरान और हदीस, ये हमारे असल सोर्सेस हैं, इस पर से हमारा ईमान खत्म हो जाएगा। छोटी सी किताब है, आप पढ़िए, ये
हर जगह पर मिलती है कादियानियत। इसके अंदर तीन मजामीन हैं। मौलाना अली मियां जो हिंदुस्तान के बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, बल्कि मुफक्किर इस्लाम रहे 20वीं सदी के, और मौलाना मौदूदी जिनका मैंने जिक्र किया है कि उन्होंने जो जद्दोजहद की कादियानियत के खिलाफ में, और एक मजमून शेख मोहम्मद खिजर हुसैन का है इसके अंदर, और इससे भी बड़ी बड़ी जखीम किताबें हैं जिसको मैंने यहां पर कोट किया है, उनको अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम होगा कि इस कादियानियत ने मुसलमानों को और आम लोगों को कुरान हदीस से दूर कर दिया है। गुलाम अहमद की तालीमात को पेश करते करते वो इतने आगे चले गए कि कुरान और हदीस उनके लिए बेमानी होकर रह गए। चुनाचे इससे होगा ये कि कादियानियत अगर फैलेगी तो मुसलमान अपने हकीकी सरचश्मों से, उसके माकजों से और मुस्तनद बुजुर्गों पर से उनका एतमाद खत्म हो जाएगा, और उम्मत का शानदार माजी, उसके ताबनाक अय्याम और इस्लाम की जदीलगर शख्सियतों से उम्मत का रिश्ता टूट जाएगा। याद रख लीजिए कि ये वो खतरात हैं। इसीलिए बातिल अकायद और नजरियात को खत्म करने के लिए कादियानियत का कलाकुमा करना जरूरी है। और आखिरी बात यह है कि खुद गुलाम अहमद कादियानी, तारीख ये हमको बताती है कि एक जहनी इंतशार का शख्स था, कभी कुछ कहता कभी कुछ कहता, ना उसका कोई इल्मे दीन था उसके पास, ना इल्मे दुनिया उसके पास थी, ना उसका शुमार ना दानिश्वरों में हो सकता था ना वक्त के आलिमों में हो सकता था। चुनाचे तारीख हमको बताती है कि वो इंतहाई तंग नजर इंसान था, बड़ी शोहरत का भूखा था, और फिर जहनी इंतशार उसके अंदर इतना फैल चुका था कि उसकी तहरीरों को अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम होगा एक मकाम पर कुछ कहता है दूसरे मकाम पर कुछ और कहता है, उसकी तहरीरों में खुद एक किस्म का तजाद पाया जाता है। आप बताइए ऐसी परागंदा जहनियत रखने वाला शख्स नाउज बिल्ला सुम्मा नाउज बिल्ला क्या नबूवत के मनसब पर फायज हो सकता है? नबियों की तारीख को आप पढ़िए, आपको मालूम होगा कि अल्लाह ताला ने नबियों के दुनिया में आने से पहले उनकी तरबियत का इंतजाम फरमाया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के ताल्लुक से मुअर्रिखीन लिखते हैं, हजरत आपकी बीबी आमिना बयान करती है कि जब मैं हमल से थी तो आलम यह था कि मेरा घर खुशबुओं से महक रहा था, यह हाल हो गया था, और कंगूरे टूट गिर पड़ गए थे, और फिर आमिना का यह हाल हो गया था कि लोगों से मिलती जुलती तो कभी आपको कोई तकलीफ ना महसूस होती। और फिर तारीख ये बयान करती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ लाए, और तशरीफ लाने के बाद आपका मामूल क्या रहा कि अभी आप बिल्कुल यानी शीरखार बच्चे थे, लेकिन आप दाई हलीमा के एक तरफ के हिस्से से दूध पीते थे और दूसरी तरफ का हिस्सा छोड़ देते थे। क्यों? इसलिए कि उस तरफ से आपका दूध भाई यानी दूध शरीक भाई को दूध मिल सके। आप बताइए ऐसी तरबियत अल्लाह ताला अपने नबियों की करता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरबियत किस अंदाज में की गई? हजरत मरियम परेशान थी कि मैं क्या जवाब दूंगी, अल्लाह ताला ने कहा था कि मरियम तू परेशान मत हो, दुनिया तुझसे पूछेगी कि ये बिन बाप का बेटा कैसे पैदा होगा, लेकिन हम ईसा को जबान देंगे और ईसा खुद कहेंगे कि उनकी विलादत कैसे हुई। तो ये नबियों की पैदाइश का मामला है। मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश को आप देखिए कि अल्लाह ताला ने मूसा की पैदाइश कैसे की, कि फिरौन की बीवी कहती है अरे ये बच्चा बड़ा खूबसूरत है, हम इसको पाल पोस कर बड़ा करेंगे। उस महल के अंदर अल्लाह ताला ने मूसा की परवरिश की, जिस महल को जो है सो जो महल तबाह बर्बाद होने वाला था और जहां पर अल्लाह का कलमा बुलंद होने वाला था। हज़रत इब्राहिम की पैदाइश अल्लाह ताला ने किस अंदाज में की, कहते इब्राहिम है और सारी दुनिया कभी जो है ना आपके सितारों को पूज रही है, कभी चांद को परस्तिश कर रही है, कभी सूरज को खुदा मान रही है, लेकिन इब्राहिम की जबान से अल्लाह ताला ने यह ऐलान किया कि इन्नी वज्जहत वज्हिया लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ज़ हनीफ़ा वमा अना मिनल मुश्रिकीन, कि मैं न सूरज को मानता हूं न मैं चांद को मानता हूं, मैं तो उस खुदा को मानता हूं जो चांद का भी पैदा करने वाला है, जो सूरज का भी पैदा करना है, जो सारे खालिक जो सारी कायनात का मानने वाला है। तो ये नबियों की सरगुज़िश्त है। अल्लाह ताला नबियों को वो बुलंदतरीन मुकाम अता फरमाता है कि जिनकी जिंदगी का एक एक लम्हा इंसानियत के लिए एक दरसे बसीरत बन जाता है। नबी चलते हैं तो इंसानियत के लिए रास्ता मिल जाता है, नबी सोते हैं तो इंसानियत को करार मिल जाता है, नबी बात करते हैं तो इंसानियत को बोलना आ जाता है, नबी खामोश रहते हैं तो इंसान को मालूम हो जाता है किस मौके पर खामोश रहना है। यह नबियों की तारीख है। लेकिन ये गुलाम अहमद कादियानी जो इंतहाई बदतीनियत, जो इंतहाई आप देखते हैं कि न जिसके पास सीरत थी न जिसके पास किरदार था न जिसके पास सूरत थी, उसने अपनी नबूवत का ऐलान किया और उसने कहा कि मैं नबी हूं, जबकि अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि ऐसे लोग पैदा होते रहेंगे।
اور یہ سب کذاب ہوں گے، ایک دو نہیں 30 کی تعداد آپ نے بتائی ہے، اور قیامت تک نہیں معلوم کہ کتنے نبی اس طریقے سے پیدا ہوتے رہیں گے۔ تو عزیزان گرامی، میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے آپ سے ایک التماس کرنا چاہتا ہوں، آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ قادیانیت کا مقابلہ آپ کس طریقے سے کریں گے؟ کیا قادیانیت کا مقابلہ ہم صرف کڑ کر کریں گے، صرف یہ جان کر کر لیں گے کہ قادیانیت کیا ہے کیا نہیں ہے؟ بلکہ قادیانیت کا مقابلہ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو، ہم اپنے گھر میں، اپنے بیوی بچوں کے درمیان میں، اپنے خاندان کے ایک ایک فرد کے سامنے خدا کی حاکمیت، رسول کی رسالت پر ایمان بالغیب کے جذبے کو پیدا کریں۔ ہم ایک ایک بچے کو، ایک بچی کو اس بات کا درس دے، اللہ ہمارا حاکم ہے اور رسول آخری رسول ہے، اب اس کے بعد کوئی رسول آنے والے نہیں ہیں۔ دنیا میں لوگ اچھے اچھے لبادے اوڑھ کر آئیں گے، خوشنما لبادے اوڑھ کر آئیں گے، بہترین قسم کی لچھے دار باتیں کریں گے اور لوگوں کے ذہنوں کو جھنجھوڑنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ اسی وقت گمراہ نہیں ہوں گے جب آپ کا ایمان ہوگا کہ رسول کی رسالت پر ایمان ہوگا اور خدا کی حاکمیت پر آپ کا اعتقاد ہوگا۔ دوسری چیز جو ہم کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آج قادیانیت اپنے علم کی بنیاد پر اور اپنے معلومات کی بنیاد پر آگے بڑھ رہی ہے، لہذا ہم کو بھی اپنے دین کے معاملے میں اپنی علمیت میں اضافہ کرنا چاہیے، ہم کو خود پڑھنا چاہیے کہ اسلام کیا ہے، اسلام ہم سے کس بات کا تقاضا کرتا ہے۔ جب تک کہ یہ چیزیں ہمارے سامنے نہیں ہوگی اس وقت تک ہم کام نہیں کر سکیں گے۔ علماء اور دانشوروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ایک ایسے وقت جبکہ قادیانیت کا طوفان ہمارے محلے میں داخل ہو گیا ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے شہر کی کئی بستیوں میں، سنتوش نگر کے ایریے میں چلے جائیے آپ کو قادیانی ملیں گے، دوسرے علاقوں میں آپ چلے جائیے شہر کے آپ کو قادیانی ملیں گے، فلک نما برج کے پاس قادیانیوں کی بڑی آبادی وہاں پر بسی ہوئی ہے۔ تو یہ چہرے مہرے سے، یہ لباس و قطع سے اب مسلمان نظر آتے ہیں اور عام مسلمان دھوکہ کھا جاتے ہیں۔ میں ہمارے علماء اکرام سے، ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے مسلکی جھگڑوں کو بازو رکھ کر قادیانیت کے خلاف میں مورچہ بندی کریں۔ اب یہ بحث چھوڑ دیں کہ سلام پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے، فاتحہ دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، بلکہ آج قادیانیت کے خلاف میں ہم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھ لیجئے، مسلمانوں کے جو فروعی اختلافات ہیں اس کی بنیاد پر نہ جنت کا فیصلہ ہونے والا ہے نہ دوزخ کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ آپ کسی بھی عالم دین سے پوچھ لیجئے، جو مسلمانوں کے درمیان میں جو فروعی اختلافات ہیں، ان اختلافات کی بنیاد پر آپ روز جزا میں کوئی انعام یا آپ جو ہے نا کوئی جیسے امتحان سے گزرنے والے نہیں ہیں۔ اصل انعام اور اصل امتحان یہ ہے کہ اللہ کے دین پر جب مصیبت آئی تھی، اللہ کے دین کو جب لوگ مسخ کر رہے تھے، تو آپ نے اپنی ذمہ داری کو کہاں تک نبھایا، آپ نے کہاں تک ان باطل عقائد کے خلاف میں اور ان باطل لوگوں کے خلاف میں آپ نے کہاں تک کوشش کی ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ آج قادیانیوں میں بڑے بڑے نام ہم کو ملتے ہیں، ایک نام میں نے آپ کے سامنے رکھا سر ظفر اللہ خان کا، اسی طریقے سے نوبل پرائز انعام یافتہ جن کا تعلق پاکستان سے ہے عبد السلام، وہ بھی قادیانی تھے۔ مسلمانوں نے یہ سمجھا کہ مسلمانوں کے ایک بڑے سائنٹسٹ کو انعام ملا ہے، لیکن تحقیق کی گئی تو معلوم یہ کہ یہ بھی قادیانی ہے۔ تو اس طریقے سے نوبل پرائز دیا جاتا ہے ان کو، مختلف ایوارڈز نوازے جاتے ہیں۔ آج سلمان رشدی کی جو واہ واہ ہو رہی ہے، تسلیمہ نسرین کو جو سر پر بٹھایا جا رہا ہے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا یہ مسلمانوں کے کوئی بہیقہ ہیں یا اسلام کی انہوں نے کوئی خدمت کی ہے؟ نہیں، بلکہ انہوں نے اسلام کی بدخدمتی کی ہے، یہ غستاخان رسول ہے، انہوں نے رسول کی شان میں غستاخی کی، لہذا ان کو انعامات نوازے جاتے ہیں۔ تو دنیا کے اندر ہمیشہ ایسا ہوتا رہا ہے کہ جو شخص اسلام کے خلاف میں بولتا ہے، اسلام کی تعلیمات کے خلاف میں لکھتا ہے، تو اس کو بہت زیادہ پرپگنڈے کے ذریعے اسے اچھالا جاتا ہے۔ چنانچہ آج قادیانیت کو اچھالا جا رہا ہے اور قادیانی فرقے کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ہم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں ضرورت نہیں ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے۔ قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے اور اس کتاب کے تعلق سے اللہ نے اعلان کیا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون،
کہ ہم نے اس ذکر کو نازل کیا اور ہم خود اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور اللہ کے رسول نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج دین مکمل ہو گیا, اب کوئی دین آنے والا نہیں ہے, اب میں نے اتمام حجت کر دی. تو یہ ہم کو یقین واثق ہے, اس بات کا ہم کو پورا بھروسہ ہے, اعتماد ہے کہ اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا, ہماری دین کی حفاظت کرے گا, ہماری شریعت کی حفاظت کرے گا. اور جو کوئی باطل عقیدے لے کر اٹھے گا, باطل نظریات لے کر اٹھے گا, اللہ تعالی اس کو اس دنیا میں ہی ذلیل و رسوا کرے گا. غلام احمد قادیانی کو اللہ تعالی نے دنیا میں ہی ذلیل کر دیا, اس کی موت جس حالت میں ہوئی ہے, جس کربناک حالات سے وہ گزرا, اور اس کے ماننے والے جس قسم کے انتشار ذہنی کا شکار ہیں, اس کا اندازہ مجھے اور آپ کو نہیں ہے. آج بھی بہت سے قادیانی لوگ حق کی تلاش میں ہیں, آج بھی قادیانی لوگ اسلام کی طرف آنا چاہتے ہیں, لیکن مختلف قسم کا دباؤ ان پر ہے, سماجی دباؤ ان پر ہے, ان کے اپنے عالموں کا دباؤ ان پر ہے, ان کے اپنے باطل عقائد کا دباؤ ان پر ہے, اس لحاظ سے وہ حق کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کے پاس بھی بات کو پہنچائے. ہم جب کوئی تقریر کریں, ہم کوئی جلسہ کریں, ہم قادیانیت کے خلاف میں اس معنی میں نہ کہے کہ جو شخص قادیانی ہے وہ ہم سے بدزن ہو جائے, ایسا نہیں, بلکہ ہم قادیانیت پر جو چل رہے ہیں ان کو بتائے کہ تمہارا جو ایقان ہے, تمہاری جو تعلیمات ہیں یہ غلط تعلیمات ہیں, اس سے تم توبہ کر لو اور پھر تم دین کی طرف آ جاؤ تو اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ صحیح معاملہ کرے گا اور تم کو صحیح توفیق دے گا. اس لحاظ سے ہم کو قادیانیت کی مخالفت کرنی چاہیے. قادیانیت کا شکار ہو کر جو معصوم مسلمان اس طرف جا رہے ہیں ان کو اپنی طرف لانے کی ضرورت ہے, کیونکہ آج ایک بڑا طبقہ, مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اس دین کو اور اس باطل نظریات کو قبول کرتے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اسلام کی صحیح سمجھ بوجھ عطا کرے اور اسلام کے صحیح تعلیمات دنیا تک پھیلانے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس وقت جو مسئلہ قادیانیت کا پورے عالم اسلام کے اندر ایک بہت ہی سلگتا ہوا مسئلہ بن چکا ہے, اللہ تعالیٰ اس مرحلے سے مسلمانوں کو نکالے اور سارے مسلمان متحد ہو کر اس طوفان کا مقابلہ کرے, اور جو لوگ قادیانیت کو قبول کرتے جا رہے اللہ تعالیٰ ان کو اس بات کی توفیق دے کہ وہ دین اسلام کی طرف پر پلٹ کر آئے, کیونکہ اسی میں ان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.